नदी के पास एक बड़ा विशाल पेड़ था। वो पेड़ सूख रहा था क्योंकि उस पेड़ की जड़ें अब कमजोर हो गई थी। वो नदी से पानी नहीं पी सकता था। छोटी चिड़िया जब उड़ती हुई उस तरफ आती है तो वो पेड़ चिड़िया से कहता है, चिड़िया चिड़िया, मैं मर जाऊंगा, मुझे बचा लो, मुझे पानी की जरूरत है। बारिश हुए समय बीत गया है, मुझे बहुत प्यास लगी हुई है। मैं छोटी हूँ और बहुत कमजोर भी, मैं कैसे आपको पानी दे सकती हूँ। हाँ, मैं अपने पक्षी दोस्तों से बात करती हूँ, हम सब मिलकर आपको पानी देंगे और आपको सूखने से बचा लेंगे। धन्यवाद चिड़िया, मैं इंतजार करूंगा, मेरे पास समय बहुत कम है। चिड़िया उड़ती हुई कौवों के पास जाती है जो एक छोटे से पेड़ के तने के साथ बैठे हुए थे। कौवो, नदी के पास वाला बड़ा पेड़ सूख रहा है। वही पेड़ है जो गर्मी के मौसम में हमें ठंडी छांव भी देगा और मीठे फल भी। छोटी चिड़िया, पेड़ सूख रहा है तो हम क्या करें, हम तो खुद गर्मी से सूख रहे हैं। पेड़ को पानी की जरूरत है, मैं छोटी हूँ और मेरी चोंच भी छोटी है, हम सब मिलकर उस पेड़ को सूखने से बचा सकते हैं। जाओ जाओ छोटी चिड़िया, ऐसे नेकी के काम हमसे नहीं होंगे, तुम किसी और के पास जाओ। तुम बुरे हो, तुम कभी दूसरों की मदद नहीं करते हो। चिड़िया निराश होकर वहाँ से चली जाती है। चिड़िया तोते के पास जाती है। तोते तोते, तुम बड़े हो और तुम्हारी चोंच भी बड़ी है, तुम अपनी चोंच में पानी भरकर उस बड़े पेड़ की मदद कर सकते हो। हमें बचाना होगा, हमें उस बड़े पेड़ को सूखने से बचाना होगा। चिड़िया, मैं जरूर कोशिश करूँगा, मैं तुम्हारे साथ मिलकर उस बड़े पेड़ की प्यास बुझाऊंगा। तोता मान जाता है और चिड़िया के साथ पेड़ को पानी पिलाने जाता है। रास्ते में जाते हुए तोता और चिड़िया कबूतर के पास भी जाते हैं और कबूतर को भी सारी बात बताते हैं। अगर आज हम सब मिलकर उस पेड़ को पानी देंगे तो कल वो पेड़ हमें फल भी देगा और ठंडी छांव भी। चिड़िया, मेरी चोंच तो छोटी है मगर मैं तेज उड़ूंगा, मैं मदद करूंगा उस पेड़ की। वो सब मिलकर नदी से पानी लाते और अपनी छोटी छोटी चोंच से एक एक कतरा पानी लाकर पेड़ को पिलाने लगे। वो सारा दिन ये काम करते हैं और शाम तक पेड़ की प्यास बुझ जाती है और पेड़ के पास पास वाली सारी जमीन गीली हो जाती है। दोस्तों, तुम सब ने मेरी मदद की, मैं हमेशा ये बात याद रखूंगा। पेड़ भैया, ये तो हमारा फर्ज था, किसी की मदद करना नेकी है और हमेशा कामयाबी उसे ही मिलती है जो दूसरों की मदद करता है। समय गुजरता गया और गर्मी बढ़ती गई। गुजरते हुए दिनों के साथ सूरज आग बरसाने लगा। ऐसे मौसम में नदी के पास वाला बड़ा पेड़ दूर से ही नजर आ रहा था। उसकी ठंडी छांव सबको आकर्षित कर रही थी। चिड़िया अपने बेटे से कहती है, कुकू बेटा, अब घोंसले में बैठना बहुत मुश्किल हो गया है, चलो हम नदी के पास वाले बड़े पेड़ के नीचे जाकर बैठ जाते हैं। मामा, क्या उस पेड़ की छांव ठंडी है? हाँ बेटा, जब से हम सब ने मिलकर उस पेड़ को पानी दिया है, उस पेड़ की सारी शाखाएं फूट गई हैं और ठंडी छांव जरूर हमें गर्मी से बचा लेगी। उधर गौरी कौवी भी कालू से कहती है, कालू कालू, जल्दी चलो, नदी के पास वाला बड़ा पेड़ तो ऐसा ठंडा है जैसे कोई फ्रिज हो, हम जल्दी जल्दी वहाँ जाकर बैठ जाते हैं। और अगर कोई दूसरा पक्षी वहाँ बैठने आया तो मैं उसे भगा दूंगा, कैसा? कालू जी, अगर पक्षी ना भागे तो क्या करोगे तुम? मैं मारूंगा, मैं पक्षियों को डंडे से मारूंगा। फिर कालू कौवा अपना डंडा उठाता है और गौरी को साथ लेकर बड़े पेड़ के नीचे जाकर बैठ जाता है। थोड़ी देर बाद चिड़िया भी अपने बेटे को साथ लेकर वहाँ आ जाती है। कुकू बेटा, देखा, नैना कहती थी वो पेड़ बहुत बड़ा है और उसकी छांव भी ठंडी है। हाँ हाँ, छांव तो बहुत ठंडी है इस पेड़ की, मगर तुम यहाँ नहीं बैठ सकती, ये पेड़ अब हमारा है। वो क्यों जी? मैं नहीं जाऊंगी यहाँ से। वो दिन याद करो जब ये पेड़ सूख रहा था और तुम दोनों ने इसे पानी भी नहीं दिया था। नहीं दिया था? हाँ, नहीं दिया था, कर लो तुमने जो करना है।
ایسے کہتے ہوئے کالو کوا اپنا ڈنڈا اٹھا لیتا ہے۔ نانا کالو بھیا، مجھے نہ مارنا، میں یہاں سے چلی جاتی ہوں۔ چڑیا وہاں سے چلی جاتی ہے۔ جب کبوتر وہاں آتا ہے تو کالو کوا اپنے ڈنڈے سے ڈرا کر کبوتر کو بھی وہاں سے بھگا دیتا ہے، مگر طوطا کووں سے نہیں ڈرتا۔ میں تو اسی پیڑ کی چھاؤں میں بیٹھوں گا، نہیں جاؤں گا، نہیں جاؤں گا۔ کالو جی، نکال اپنا ڈنڈا، میں اس طوطے کی موٹی چونچ پکڑتی ہوں اور تم مارو اسے۔ دونوں کوے طوطے کو پکڑ کر مارنے لگتے ہیں۔ بچاؤ، بچاؤ، مجھے بچاؤ! شور سن کر چڑیا اور کبوتر بھی وہاں آ جاتے ہیں۔ طوطے بھیا، ہم اب ان گندے اور برے کووں کے ساتھ نہیں رہیں گے، ہم دوسرے جنگل چلے جائیں گے، وہاں ٹھنڈی چھاؤں بھی ہے اور ٹھنڈے پانی کا جھرنا بھی۔ جاؤ جاؤ، اگر نہیں جاؤ گے تو سب یہاں دھوپ اور گرمی میں مرو گے۔ پھر اسی شام سب پکشی، چڑیا، اس کا بیٹا طوطا